पहले ये सुनिए। अगर आप कॉमेडी, फनी, ब्लॉगिंग अगर इस तरह की वीडियो बनाते हैं तो पता होगा कि ये साउंड इफेक्ट कितना इम्पोर्टेंट है। तो आज के वीडियो में मैं आपको नो कॉपीराइट साउंड इफेक्ट के बारे में पूरी जानकारी देने वाला हूँ, तो इसलिए वीडियो को एंड तक जरूर देखें। वीडियो छोटा है लेकिन बहुत इम्पोर्टेंट है, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो आपको सबसे पहले क्रोम को ओपन करना है। यहाँ से क्रोम को ओपन करने के बाद अब आपको यहाँ पे एक चीज सर्च करना है, माई इंस्टेंस करके। माई इंस्टेंस करके ये जो पहला वेबसाइट है उस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर देखिए जितना जो वायरल साउंड इफेक्ट होते हैं सब अभी आपको यहाँ पे मिल जाएगा, वो भी बिना कॉपीराइट फ्री मिलेगा आपको यहाँ पे। अब देखिए अभी मैं आपको सुनाकर भी बताता हूँ। ये देखिए, ये देखिए मतलब चल ये देखिए जितने वायरल जो साउंड इफेक्ट होते हैं सब आपको यहाँ पे मिल जाएगा। अभी अब आपको डाउनलोड करके बताते हैं कि कैसे आप डाउनलोड कीजिएगा। सिंपल आपको यहाँ पे देखिए, मैं इसको डाउनलोड करूँगा। चलो है ना, चलो ये वाला, इसको मैं सिंपल उसके नेम जो है, नेम के नीचे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर देखिए थोड़ा सा स्क्रॉल कीजिएगा। करने के बाद अब यहाँ पर देखिए डाउनलोड MP3 करके जो है आपको उस पर क्लिक कर देना है। करने के बाद अभी यहाँ पर देखिए डाउनलोड होना स्टार्ट हो गया, हो भी गया। अब यहाँ पे हो गया। अब सिंपल अब आपको फाइल में हम जाकर दिखा देते हैं। सिंपल फाइल में हाँ यहाँ पे है। अब देखिए ऑडियो वाला जो ऑप्शन है आपको उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अभी यहाँ पर देखिए यहाँ पे ये जो है अभी मैं आपको सुनाता हूँ। यहाँ पर देखिए हो गया ना, सिंपल। तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि आप फनी वीडियो के लिए आप यहीं से साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हो, अभी फ्री में। अगर वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दे और कमेंट करके बताइए नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। राधे राधे।